तो गाइस देख सकते हो, ये हमारे इधर रोड बन रही है, कंस्ट्रक्शन वर्क चालू है भाई। और जहाँ से ठीक थी ये रोड, बिल्कुल ठीक रोड थी, इसको फाड़ के नया बनाया जा रहा है। लेकिन मेरे को ये समझ नहीं आ रहा इसको क्यों बना रहे हैं भाई, क्योंकि ये बिल्कुल ठीक रोड थी भाई यार। और सहा की रोड बनाने वाली है जो कि बहुत खड़खड़ भाई, इतना गंदा है ना वहाँ पे, पानी में डूब गई थी वो, इसलिए खराब होगी। उसको बनाना चाहिए, इसको बना रहे हैं भाई, कमाल है।